सलाम गाइस, आज हम एक ऐसे रैकिंग यार्ड में मौजूद है जिसमें तकरीबन 10,000 गाड़ियों को ऐसे ही गलने सड़ने के लिए छोड़ दिया गया है, जो कि अनस्टोर्ड कंडीशन में बिल्कुल रस्टेड कंडीशंस में मौजूद है। और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो कुछ गाड़ियां हम आपको दिखाते हैं और एक ऐसी गाड़ी की हमें तलाश है जो बिल्कुल यूनिक और एंटीक पीस हो, जिसे एक नई लुक देकर एक बहुत अच्छी कंडीशन में लाया जा सके। तो ये एक ट्रक है जिसका बिल्कुल ही आप देख सकते हैं फ्रेम भी गल सड़ चुका है, और साथ ही एक गाड़ी जिसका आप देख ले क्या हाल हो चुका है, जो कि बैक साइड से और अंदर से बिल्कुल अच्छी कंडीशन में महसूस हो रही है, लेकिन ये भी इसी स्टोर में छोड़ दी गई है। और आखिरकार बहुत सारी मेहनत के बाद हमें एक ऐसी गाड़ी मिल ही गई जो हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट थी। इसका बिल्कुल आप फ्रेम देख सकते हैं जो कि रस्टेड कंडीशन में मौजूद है, जिसे निगलेक्ट किया जा चुका है और उसका फ्रेम गल सड़ चुका है। और साथ ही हम इसे अपने स्टोर में ले जाएंगे, गैराज में ले जाएंगे और इसे एक नई लुक देंगे जो कि इसे चमचमाती हुई गाड़ी बना देगी। तो इसके ओनर से बात हुई और वो गाड़ी हमें मिल गई। तो लेट्स गो, अब देते हैं इसे एक नई लुक। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा।
इस वीडियो में आपका फेवरेट पार्ट कौन सा था, हमें कमेंट में लाजमी बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।